विभाग प्रमुख एवढा रात्री पूजा आपण सगळेजण या ठिकाणी एवढ्या मोठ्या संख्येने उपस्थित आहात त्याबद्दल मी तुम्हाला सगळ्यांना मनापासून धन्यवाद देतो मनापासून आपले आभार मानतो आमचे लाड़किया बहनी है लाड़के भा है लाडली बहना भी है लाडले भाई भी है सभी लोगों का मैं स्वागत करता हूँ राजू पेड़कर प्रेम याठिकाने अपन दाखिल है मनापासून आपल्याला शुभेच्छा दी म्हणजे इत सर्व जाति पार्टी के, तो। के लोग या सभी मजहब के लोग है हिंदू भी है मुसलमान भी है सभी लोग है ये सभी लोगों का मैं तहे दिल से स्वागत करता हूँ आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद भी देता हूँ आता मगाशी भगवा झेंडा इत फड़कवेला है असा भगवा झेंडा महायुतीचा भगवा फडकवायचा आहे आणि म्हणून गेल्या अडीच वर्षामध्ये महायुतीने केलेलं काम या ठिकाणी आपल्या समोर आहे आणि म्हणून काम करणाऱ्या लोकांच्या मागं मुंबईकर या ठिकाणी खंबीरपणे उभा राहतो मी बाकी जास्त भाषण आता ना करणार नाही परंतु मी एवढं सांगेन की मुंबईचा विकास करायचा आमचा अजेंडा फक्त डेव्हलपमेंट डेव्हलपमेंट आणि डेव्हलपमेंट मुंबईतले रस्ते असतील पाणी असेल मूलभूत सोयी सुविधा असतील हे देण्याचं काम या ठिकाणी आम्ही महायुती सरकारने केलेलं आहे आणि म्हणून आज

आज जोगेश्वरी की जनता का ये भाग्य है कि शिंदे साहब रात को डेढ़ बजे भी आकर के शिवसेना कार्यालय का उद्घाटन करते हैं इससे बढ़कर के कोई जिंदगी में बात नहीं होती है एक कार्यकर्ता को क्या चाहिए होता है कि उसका नेता उसके लिए खड़ा रहे और शिंदे साहब कभी भी ये नहीं कहते कि यहाँ पे हमारे शिवसेना पार्टी में ना कोई नेता है सब कार्यकर्ता है और जो काम करेगा वो आगे बढ़ेगा और शिंदे साहब का एक तरीका है कि वो खुद ग्राउंड लेवल से इस मुकाम तक पहुँचे है वो तो कोई मतलब पीढ़ी जात नहीं है लेकिन उन्होंने मेहनत की स्ट्रगल किया लोगों की सेवा की रात दिन मेहनत कर रहे जहाँ देखो देखो अभी रात के डेढ़ बजे भी सुबह दोपहर से लेकर के जो बैठे हैं अभी डेढ़ बजे भी उन्हें दूसरा कोई होता तो कहते भाई अभी यार चलो जाने दो तो बहुत लेट हो गया अपन बाद में देखते लेकिन शिंदे साहब वो नहीं है शिंदे साहब कर्मठ कार्यकर्ता के पीछे खम्भीरता से खड़े रहने वाले एक बहुत ही महाराष्ट्र के सौभाग्यपूर्ण नेता है ये महाराष्ट्र का गुरु रहे महाराष्ट्र का एक एक किस्म से कहू तो एक बहुत बड़ा महाराष्ट्र को मसीहा के रूप में शिंदे साहब मिले हैं क्या क्या लगता है कि डेढ़ बजे इससे साबित होता है कि शिंदे साहब आपके पूर्ण भरोसा हो गया है, ने ने साथ साथ है। नहीं नहीं शिंदे साहब मैं आम कार्यकर्ता शिवसेनिक के ऊपर पूरा भरोसा करते हैं उन्हें काम करने वाला शिव सैनिक अच्छा लगता है और मेरे कार्य के ऊपर जो मेरे इस इलाके के लोगों ने भी भरोसा रखा है शाम को सात बजे से लेकर के अभी रात के डेढ़ बजे तक हमारे लोग यहाँ पे बैठे रहे काफ़ी लोग तो हमारी महिला बहने अभी अल्टीमेटली कल देवी का प्रोग्राम है लेकिन उससे भी भारी तादाद में यहाँ पर लोग उपस्थित है बीएमसी के चुनाव को लेकर क्या तैयारियाँ हैं इसमें वी का चुनाव मायावती का महापौर बैठेगा